वेलकम दोस्तों, मैं हूं अशोक कुमार और आप देख रहे हैं सरस्वती टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि दोस्तों क्रिएटिव कॉमन का ऑडियो और वीडियो कैसे डाउनलोड किया जाता है। तो दोस्तों, ऑडियो और वीडियो डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको सिंपल सा अपने सर्च बॉक्स में जाना है और आपको जिसका भी मतलब क्रिएटिव कॉमन का ऑडियो और वीडियो चाहिए, आपको यहाँ पर मान लीजिए मैं एक मतलब फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहता हूँ। तो दोस्तों, मैंने फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद मैं क्या करूँगा दोस्तों, उसके बाद आपको करना है, यहाँ पर जो आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर क्रिएटिव कॉमन्स सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अप्लाई कर देना है। यहाँ पर अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, अब जो आपको ये वीडियो ऑडियो दिख रहा है दोस्तों, ये है क्रिएटिव कॉमन का। अब आप इसे डाउनलोड करने के लिए क्या करेंगे, मैं एक डाउनलोड करता हूँ। देखिए, मैं ये वाला डाउनलोड करता हूँ। तो डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपके मोबाइल में विडमेट यानी कि एक एप्लीकेशन होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, आप क्या करेंगे, हम इस शेयर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इस शेयर वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो हमारा विडमेट है, हम इसे विडमेट में ले जाएंगे। डायरेक्ट हम यहाँ पर विडमेट में ले जाएंगे। इसको कहाँ गया हमारा विडमेट दोस्तों, ये देखिए हमारा विडमेट यहाँ पर है। तो हम इसे यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना मतलब और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।